landing stations.
समय बाहर का तापमान 32 डिग्री सेल्सियस है। सीट पर संकेत बन के जाने तक कृपया अपने सीट पर बैठे रहें और ऊपर लगे सामान का ना खोलें। अब आप मोबाइल फोन का प्रयोग कर सकते हैं। बिजनेस क्लास की यात्रा को कृपया उतरने में प्राथमिकता दें। जिन यात्रियों ने व्हीलचेयर की बुकिंग की है कृपया वे सीट पर बैठे रहे। सभी यात्रियों के उतरने के बाद आपकी सहायता की जाएगी। ट्रैवल एजेंसी सदस्य एयर इंडिया कप्तान अमरीश दलाल और क्रू एयर इंडिया से यात्रा करने के लिए आपके आभारी है। हमें विश्वास है कि भविष्य में भी आप हमें फिर से सेवा का अवसर देंगे। नमस्कार, जय हिंद। Welcome to Mangalore Airport. The temperature outside is 32 degrees Celsius. Please remain seated and do not open the overhead bins until the seatbelt sign is switched off. You may use your mobile phones now. Business class passengers have priority in deplaning. Passengers